दोस्तों इस आदमी के हाथों की कलाकारी को देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। इस कलाकारी में ये आदमी अपने घर के फर्श पर एक अजीब सी पेंटिंग बना रहा होता है। दोस्तों पहले तो आपको लगेगा कि ये आदमी एक बेकार सी पेंटिंग बना रहा है, लेकिन दोस्तों लास्ट में इस आदमी ने एक ऐसी पेंटिंग बनाया जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन दोस्तों ये आदमी ऐसी कौन सी पेंटिंग बना रहा है, ये जानने से पहले मैं भोलेनाथ से एक ही प्रार्थना करूंगा कि जो भी मेरे इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखे, उसके ऊपर भोलेनाथ का आशीर्वाद लग जाए और इस वीडियो को लाइक करने वाले की हर एक मनोकामना भी पूरी हो जाए। फिर फाइनली जब इस आदमी ने पेंटिंग को बनाकर तैयार किया तो वह देखने में कुछ इस तरह से दिखाई देता है।